रेल कोच फैक्ट्री कपूरथला की तरफ से यहाँ पर वैकेंसीज आई हुई है, आप देख सकते हैं। रेल कोच फैक्ट्री कपूरथला। सो रेलवे से यहाँ पर एक और वैकेंसी आ चुकी है कपूरथला से, आरसीएफ कपूरथला। देखते हैं यहाँ पर क्या पोस्ट आया हुआ है। देखिए विजिलेंस असिस्टेंट का पोस्ट है, एक ही पोस्ट है। पेमेंट लेवल 5 है, आप क्वालिफिकेशन चेक कर सकते हैं एलिजिबिलिटी। विजिलेंस ऑफिसर का पोस्ट है आरसीएफ कपूरथला में। सो आपको फॉर्म फिलअप करना है 15 अप्रैल तक। ओके, 15 अप्रैल तक आपको फॉर्म फिलअप करना है और आपको पोस्ट करना है। फॉर्म फिलअप करके बाय पोस्ट भेजेंगे आप। 15 अप्रैल तक इनके एड्रेस पर आपका एप्लीकेशन फॉर्म पहुंचना जरूरी है। आरसीएफ कपूरथला। ओके, चलिए थैंक यू फ्रेंड्स, वीडियो को शेयर कीजिएगा।